4 बाइक। भगाना है, अब भगाना है सिर्फ 47 किलोमीटर। 48। इलेक्ट्रॉनिक सिटी तक है ना? यहाँ तक रहेगा। हाँ उसके बाद यहाँ से यहाँ हमको यहाँ जाना है। ये रहा यहाँ तक रहेगा। ये नाइस रोड की बात कर रहा हूँ। हाँ नाइस रोड 40 ये भी होगा, हाँ 37 या 40 होगा। नहीं नहीं, उस पर लिखा होगा पर्ची पे। लेट्स कंफर्म। किलोमीटर तो नहीं लिखा है, होसूर रोड है बस। अरे 100 रुपीज़ का काटा है तुमने, सही है। इलेक्ट्रॉनिक सिटी तक जाएगा ये। हाँ हाँ वहीं जाएगा। दो गाड़ी का काटा क्या? हाँ? दो गाड़ी का। हाँ एक गाड़ी का 50। 100। लास्ट टाइम आए थे तो यहाँ से 30 रुपए में काटा था मेरा। एक जब यहाँ पे निकले वहाँ पे बनेघाटा रोड पे ना, तो फिर 20 रुपए का। नहीं नहीं नहीं, एक चीज गड़बड़ हो गया लग रहा है। हमें एग्जिट कहाँ होना है? होसूर रोड पे ये वहीं जाएगा वो। ये हाँ उसके आगे नहीं आता ये रोड? नहीं नहीं वहाँ पे उसके खत्म आगे हो है जाता बाबा, कैसी है, बात वहाँ है? खत्म हो जाता है होसूर रोड पे। अच्छा नहीं नहीं, ये भी सीन है। यहाँ पे बताना पड़ता है लोगों को कहाँ जाना है, तो वहीं। है ना मैंने हाँ होसूर रोड पे ही जाना है हमको। अच्छा। ये जो है ना, ये देखो वैलिड फॉर 2 आवर्स ओनली। बकचोदी भी नहीं कर सकते बीच में रुक के। ये जो है ना, ये पूरा घूम के इधर से घूम के यहाँ कितना आवर्स के लिए? वैलिड फॉर 2 आवर्स ओनली। मोटिवेट कर रहे गाड़ी चलाने के लिए। मजा आ गया।
गया भाई 9.6 किलोमीटर 48 मतलब 10 मान लो 48 मतलब 38 10 48 38 किलोमीटर भाई अपन ने बस गाड़ियाँ यूं यूं उड़ाते हुए लेके आए हम। और 100 रुपये लगे थे भाई इसके लिए। ये लो भैया पर्ची गया 100 रुपये वाला। टन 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 टन।